स्टिल थिंकिंग लेसिक ही बेस्ट है स्पेक्स रिमूवल के लिए? नहीं। आज के यंगस्टर्स चूज कर रहे हैं सिल्क विद एआई, एक स्मार्टर, फास्टर और सेफर ऑप्शन। स्क्रीन टाइम बढ़ने के साथ आइज पर स्ट्रेस भी बढ़ गया है और सबको चाहिए एक पेनलेस और एक्यूरेट सोल्यूशन। सिल्क स्मार्ट इंटेलिजेंट लेजर विद एआई एक नेक्स्ट जेन टेक्नोलॉजी है जिसमें नो ब्लेड, नो पेन, नो फ्लैप और सुपर फास्ट रिकवरी मिलती है। इमेजिन सुबह उठते ही सब कुछ क्रिस्टल क्लियर दिखे, बिना स्पेक्स के। इसीलिए आज के यंगस्टर्स कह रहे हैं, अब लेसिक को भूल जाओ और सिल्क को चूज करो। और सबसे खास बात, बंसल आई हॉस्पिटल, अंबाला पिछले 40+ सालों से नॉर्थ इंडिया में लेजर आई ट्रीटमेंट्स का सबसे ट्रस्टेड नेम है। हम नॉर्थ इंडिया के पहले हॉस्पिटल्स में से एक हैं जिन्होंने लेजर टेक्नोलॉजी शुरू की थी और आज तक कर चुके हैं 30,000+ सक्सेसफुल लेसिक आई सर्जरीज। यहां हर सर्जरी होती है अटमोस्ट प्रिसिजन, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी और हाईली एक्सपीरियंस्ड टीम ऑफ डॉक्टर्स के साथ। So if you are thinking of safe, advanced trusted specs removal, there's only one name, Bansal Eye Hospital, Ambala. Call या WhatsApp करें।